एलियन वर्ल्ड ऑन अर्थ। यमन के पास एक आइलैंड है जिसका नाम है सुकूतरा। यहाँ के पेड़ पौधे इतने अजीब हैं कि आपको लगेगा किसी और प्लैनेट पे आ गए हो। सबसे यूनिक ट्री है ड्रैगन ब्लड ट्री, जिसका रस लाल रंग का होता और लगता है जैसे खून बह रहा हो। साइंटिस्ट कहते हैं कि यहाँ के 30% से ज्यादा प्लांट्स दुनिया के और कहीं नहीं मिलते। क्या ऐसी जगह अपनी आंखों से देखना पसंद करोगे? कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और ऐसे डेली फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।